आज आप आहोत सोशल साइंस वर तीस महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न क्रमांकला शुरू कर प्रश्न क्रमांक एक अठारह से सत्तावन के विद्रोह के दौरान अलग अलग क्षेत्रों में नेतृत्व की प्रकृति अलग थी निम्न में से कौन सा कथन सबसे अधिक विश्लेषणात्मक रूप से सही है ऑप्शन ए विद्रोह पूरी तरह किसान आंदोलन था जिसमें किसी प्रकार का राजनीतिक नेतृत्व नहीं था ऑप्शन बी यह केवल सामंती शासकों द्वारा सत्ता वापस पाने का प्रयास था जनता का समर्थन नगण्य था ऑप्शन सी विद्रोह में स्थानीय शासक सैनिक और किसान तीनों की भूमिका थी पर उद्देश्यों में एक रूपता नहीं थी ऑप्शन डी यह एक सुव्यवस्थित राष्ट्रीय आंदोलन था जिसमें पूरे देश में समान लक्ष्य थे मित्रों या प्रश्नाचं उत्तर आपल्याला कमेंटमध्ये द्यायचं आहे असे आपण तीस प्रश्न घेणार आहोत तर तिसरी प्रश्नाचे आपल्याला उत्तर कमेंट सेक्शनमध्ये कमेंट करायचे आहेत आणि नवीन चॅन चॅनलवर नवीन असाल तर चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे व्हिडिओला लाईक करायचं आहे आणि ही जी सिरीज आपण चालू केलेली आहे ही जर तुम्हाला आवडत असेल तर नक्की कमेंटमध्ये वाई यस टाईप करायचा आहे मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर द्यायचा प्रयत्न करायचा आहे योग्य उत्तर ऑप्शन सी विद्रोह में स्थानीय शासक सैनिक और किसान तीनों की भूमिका थी थी पर उद्देश्यों में एक रूपता नहीं तीन एकूपता घेणार आहोत प्रश्नाचा उत्तर देण्याचा प्रयत्न करायचा आहे आणि ही पीडीएफ तुम्हाला टेलिग्राम चॅनल ला अवेलेबल करून देण्यात येणार आहे प्रश्न क्रमांक दोन भारत में मानसून की अनिश्चितता का सबसे सटीक शैक्षिक निष्कर्ष क्या है ऑप्शन ए मानसून की अनिश्चितता से केवल कृषि प्रभावित होती है अन्य क्षेत्र नहीं ऑप्शन बी मानसून का प्रभाव केवल ग्रामीण अर्थव्यवस्था तक सीमित है ऑप्शन सी मान्सून से कृषि जल संसाधन उद्योग और जनजीवन सभी प्रभावित होते हैं ऑप्शन डी मानसून अनिश्चितता अब महत्वहीन हो चुकी है क्योंकि सिंचाई पूरी तरह विकसित है प्रश्न क्रमांक दोनचं उत्तर द्यायचं आहे कमेंट सेक्शनमध्ये प्रत्येक प्रश्नाला पाच सेकंद आपल्याला मिळणार आहेत ऑप्शन सी आपलं उत्तर राहणार आहे मित्रांनो मानसून से कृषि जल संसाधन उद्योग और जवन और जनजीवन सभी प्रभावित होते हैं प्रश्न क्रमांक तीन लोकतंत्र में सक्रिय नागरिकता का अर्थ क्या है ऑप्शन ए केवल चुनाव में वोट देना ही सक्रिय नागरिकता है ऑप्शन बी सरकार के निर्णयों पर कोई प्रश्न न करना ऑप्शन सी अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों और भागीदारी का संतुलन ऑप्शन डी केवल विरोध प्रदर्शन करना ही सक्रिय नागरिकता है प्रश्न क्रमांक कर तीन योग्य उत्तर आना है अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों और भागीदारों का भागीदारी का संतुलन प्रश्न क्रमांक चार एसएसटी कक्षा में स्रोत आधारित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए ऑप्शन ए छात्रों को केवल पाठ्यपुस्तक रटवाना ऑप्शन बी छात्रों में ऐतिहासिक व सामाजिक स्रोतों की आलोचनात्मक व्याख्या की क्षमता विकसित करना ऑप्शन सी छात्रों को शिक्षक पर पूरी तरह निर्भर बनाना ऑप्शन डी छात्रों को केवल तथ्य याद कराने पर जोर देना प्रश्न क्रमांक चार उत्तर देने का प्रयत्न करा है कमेंट मध्य ऑप्शन बी योग्य उत्तर बना है छात्रों में ऐतिहासिक व सामाजिक स्रोतों की आलोचनात्मक व्याख्या की क्षमता विकसित करना प्रश्न क्रमांक पांच यदि एस शिक्षक मूल्यांकन को सीखने का साधन बनाना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए ऑप्शन ए केवल वार्षिक परीक्षा पर निर्भर रहना ऑप्शन बी केवल बहुविकल्पीय प्रश्न पूछना ऑप्शन सी निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन के माध्यम से फीडबैक देना ऑप्शन डी छात्रों को तुलना और रैंकिंग से प्रेरित करना प्रश्न क्रमांक पांच उत्तर दें मित्रों फास्ट होगा मैं स्लो करने प्रयत्न करेन मित्रों नहीं तो तुम्हें पॉज करूँ उत्तर बगू शकता विचार करूँ उत्तर दे शकता निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन के माध्यम से फीडबैक देना सी सी ई प्रश्न क्रमांक सहा स्थायी बंदोबस्त के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सबसे अधिक संतुलित निष्कर्ष देता है ऑप्शन ए इससे किसानों को भूमि पर पूर्ण अधिकार मिला और शोषण समाप्त हो गया ऑप्शन बी इससे जमींदार केवल कर संग्रहकर्ता बने उनका सामाजिक प्रभाव समाप्त हो गया ऑप्शन सी इससे राज्य का राजस्व स्थिर हुआ पर किसानों की सुरक्षा कमजोर हो गई ऑप्शन डी इससे कृषि उत्पादन में तत्काल और सर्वत्र वृद्धि हुई प्रश्न क्रमांक सहा मित्रांनो हा व्हिडिओ आवडत असेल तर कृपया करून व्हिडिओला लाईक करायचा आहे आणि कमेंटमध्ये ई एस टाईप करायचा आहे चॅनलला सबस्क्राईब करायचं आहे की पी डी एफ आपल्याला टेलिग्राम चॅनल जॉब स्टेशन आर इथे मिळणार आहे ऑप्शन सी आपलं उत्तर आहे इस इससे राज्य का राजस्व स्थिर पर किसानो की सुरक्षा कमजोर हो गई प्रश्न क्रमांक सात निम्न में कौन सा कारण भारत में जनसंख्या वितरण की असमानता को सबसे बेहतर समझाता है ऑप्शन ए केवल ऐतिहासिक कारक ही जनसंख्या वितरण तय करते हैं ऑप्शन बी प्राकृतिक संसाधन जलवायु व आर्थिक अवसरों सायु संयुक्त प्रभाव ऑप्शन सी केवल राजनीतिक सीमाएं जनसंख्या घनत्व निर्धारित करती है ऑप्शन डी केवल शहरीकरण ही जनसंख्या असमानता का कारण है प्रश्न क्रमांक सात योग्य उत्तर देण्याचा प्रयत्न करायचा आहे आपला अभ्यास किती आहे आपल्याला समजणार आहे पैकी किती गुण आपल्याला येणार आहेत ते शेवटला टाइप करायचे आहेत ऑप्शन बी आप लोग उत्तर आना रहे प्राकृतिक संसाधन जलवायु और आर्थिक अवसरों का संयुक्त प्रभाव प्रश्न क्रमांक आठ यदि किसी लोकतंत्र में कानून तो है पर नागरिकों में राजनीतिक जागरूकता कम है तो सबसे संभावित परिणाम क्या होगा ऑप्शन ए शासन अत्यधिक कुशल हो जाएगा ऑप्शन बी लोकतंत्र औपचारिक रहेगा पर व्यवहार में कमजोर होगा ऑप्शन सी नागरिकों को कोई अंतर नहीं पड़ेगा ऑप्शन डी केवल न्यायपालिका पर ही सारा भार होगा प्रश्न क्रमांक आठ से योग्य उत्तर आना है लोकतंत्र तो औपचारिक रहेगा पर व्यवहार में कमजोर होगा प्रश्न क्रमांक नौ एस एस कक्षा में परियोजना कार्य का सबसे उपयुक्त शैक्षिक उद्देश्य क्या है ऑप्शन ए छात्रों को अतिरिक्त तो होमवर्क देना ऑप्शन बी केवल रचनात्मक पोस्टर बनवाना ऑप्शन सी छात्रों में शोध सहयोग और वास्तविक जीवन से जोड़ने की क्षमता विकसित करना ऑप्शन डी पाठ्यपुस्तक के सभी प्रश्नों को दोहराना प्रश्न क्रमांक नौ योग्य उत्तर देने का प्रयत्न करा ऑप्शन सी आप लोग उत्तर रहे छात्रों में शोध सहयोग और वास्तविक जीवन से जोड़ने की क्षमता विकसित करना प्रश्न क्रमांक दह समावेशी कक्षा में एस एस शिक्षक को मूल्यांकन करते समय सबसे पहले किस बात का ध्यान रखना चाहिए ऑप्शन ए सभी छात्रों से एक ही प्रकार का उत्तर अपेक्षित करना ऑप्शन बी केवल तेज छात्रों को अवसर देना ऑप्शन सी विविध पृष्ठभूमि और क्षमताओं को ध्यान में रखकर लचीले तरीके अपनाना ऑप्शन डी केवल लिखित परीक्षा पर निर्भर रहना प्रश्न क्रमांक दह से उत्तर दिया मित्रों पाँच सेकंड आया था अपने कड़े उत्तर है विविध पृष्ठभूमि और क्षमताओं को ध्यान में रखकर लचीले तरीके अपनाना प्रश्न क्रमांक अखरा औपनिवेशिक भारत में रेलवेज के विकास का सबसे सटीक ऐतिहासिक प्रभाव क्या था ऑप्शन ए इसने प्रशासनिक नियंत्रण और संसाधनों के दोहन का आसान बनाया ऑप्शन बी इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था पूरी तरह आत्मनिर्भर हो गई इस ऑप्शन सी इससे केवल भारतीय उद्योग को लाभ हुआ ब्रिटिश हितों को नहीं ऑप्शन डी इससे स्थानीय कारीगरों की स्थिति मजबूत हुई और आयात कम हुआ प्रश्न क्रमांक अक्रह ए बी सी डी पैकी उत्तर क्या रहना रहा है संगाई तो प्रयत्न करा विचार करा व्यवस्थित उत्तर दिया ऑप्शन ए आप उत्तर रहना रहा है इसने प्रशासनिक नियंत्रण और संसाधनों के दोहन को आसान बनाया प्रश्न क्रमांक बारह किसी क्षेत्र में वर्षा कम मिट्टी उपजाऊ और सिंचाई सीमित हो तो सबसे उपयुक्त फसल रणनीति क्या होगी ऑप्शन ए वर्षा पर पूरी तरह निर्भर खेती ऑप्शन बी केवल धान और गन्ने की खेती ऑप्शन सी भारी जल आवश्यक फसलों पर निर्भरता ऑप्शन डी कम जल वाली फसलों का चयन और सूक्ष्म सिंचाई तकनीक जेवड़े उत्तर तुम्हें देसा तवड़ा अपना अभ्यास स्ट्रांग होना है मित्रानों ऑप्शन डी कम जल वाली फसलों का चयन और सूक्ष्म सिंचाई तकनीक प्रश्न क्रमांक तेरह लोकतंत्र में उत्तरदायी सरकार का अर्थ क्या है ऑप्शन ए सरकार किसी भी निर्णय पर सवाल न उठाने दे ऑप्शन बी सरकार केवल न्यायपालिका को जवाब दे ऑप्शन सी सरकार सिर्फ चुनाव जीतने तक सीमित रहे ऑप्शन डी सरकार जनता के प्रति जवाबदेह हो और नीतियों का स्पष्टीकरण दे हा प्रश्न तुमच्यासाठी आहे मित्रांनो म्हणून या प्रश्नाचं उत्तर कमेंटमध्ये काय असणार आहे ते सांगण्याचा प्रयत्न करा आणि याचं योग्य उत्तर मी तुम्हाला नंतर सांगणारच आहे तर म्हणून हा फक्त सरप्राईज प्रश्न तुमच्यासाठी आहे याचं उत्तर देण्याचा प्रयत्न करा की काय योग्य उत्तर राहणार आहे ते प्रश्न क्रमांक चौदा एस एस टी समस्या आधारित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या आहे ऑप्शन ए छात्रों में वास्तविक जीवन की समस्यावर सोचनेवर समाधान खोजने की क्षमता विकसित करना ऑप्शन बी केवल पुस्तक से उत्तर रटवाना ऑप्शन सी शिक्षक को केंद्र में रखना ऑप्शन डी छात्रों में वास्तविक जीवन की समस्यावर सोचने पर समाधान ना समाधान न खोजने की क्षमता विकसित करना ऑप्शन ये आप लोग उत्तर रहना मित्रानों न खोजने की दिल लाइन ये उत्तर आना नहीं प्रश्न क्रमांक पंद्रह यदि एस एस टी शिक्षक निर्माणात्मक मूल्यांकन को प्रभावी बनाना चाहते हैं तो उसे क्या करना चाहिए ऑप्शन ए सीखने के दौरान निरंतर फीडबैक देना ऑप्शन बी केवल अंतिम परीक्षा पर निर्भर रहना ऑप्शन सी केवल अंक पर जोर देना ऑप्शन डी छात्रों की तुलना और रैंकिंग करना प्रश्न क्रमांक पंद्रह ऑप्शन ए योग्य उत्तर आना रहे सीखने के दौरान निरंतर फीडबैक देना प्रश्न क्रमांक सोलह यदि किसी क्षेत्र में तीव्र शहरीकरण हो रहा है तो सबसे दीर्घकालिक समस्या क्या उत्पन्न हो सकती है ऑप्शन ए कृषि उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि ऑप्शन बी आवास जल परिवहन और प्रदूषण का संकट ऑप्शन सी ग्रामीण जनसंख्या का पूर्ण समाप्त तो हो जाना ऑप्शन डी प्राकृतिक संसाधनों की स्वतःपूर्ति पूर्ति योग्य उत्तर देण्याचा प्रयत्न करा मित्रांनो ओ एमआर सीटवर जे आपण सर्कल करतो राऊंड करतो गोल करतो तेवढाच वेळ आपल्याला इथे उत्तर देण्याला लागणार आहे म्हणून सेम प्रॅक्टिस आपली होणार आहे ऑप्शन बी उत्तर राहणार आहे आवाज जल परिवहन प्रदूषण का संकट प्रश्न क्रमांक सतरा संविधान में मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश क्या आहे ऑप्शन ए केवल सरकार को शक्तिशाली बनाना ऑप्शन बी नागरिकों की स्वतंत्रता और गरिमा की रक्षा करना ऑप्शन सी न्यायपालिका को सीमित करना ऑप्शन डी प्रशासन को बिना नियंत्रण के काम करने देना ऑप्शन बी योग्य उत्तर रहना है नागरिकों की स्वतंत्रता और गरिमा की रक्षा करना प्रश्न क्रमांक अठारह प्रश्न क्रमांक बीस बहुत मित्रों उत्तर डी रहना है लोकतंत्र में सहमति की संस्कृति का सबसे उपयुक्त अर्थ क्या है ऑप्शन ए सभी को हर मुद्दे पर एक जैसा सोचना चाहिए ऑप्शन बी केवल बहुमत की राय माननी चाहिए ऑप्शन सी विरोध को पूरी तरह समाप्त कर देना चाहिए ऑप्शन डी असहमति के बावजूद संवाद और सहयोग से समाधान खोजना डी के बावजूद सवाद और सहयोग से समाधान खोजना प्रश्न क्रमांक अठारह यदि एस एस शिक्षक कमजोर छात्रों को आगे बढ़ाना चाहता है तो सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा ऑप्शन ए केवल टॉपर्स पर ध्यान देना ऑप्शन बी छात्रों की तुलना और रैंकिंग करना ऑप्शन सी कठिन परीक्षा लेकर डर पैदा करना ऑप्शन डी व्यक्तिगत फीडबैक और सहायक गतिविधियां देना ऑप्शन डी उत्तर है व्यक्तिगत फीडबैक और सहायक गतिविधियाँ देना प्रश्न क्रमांक क्रमांकोनीस यदि किसी क्षेत्र में औद्योगिकरण तेज हो रहा हो और पर्यावरणीय नियम कमजोर हो तो सबसे संभावित दीर्घकालिक परिणाम क्या होगा ऑप्शन ए स्थानीय कृषि स्वतः समृद्ध हो जाएगी ऑप्शन बी जनसंख्या का संतुलन बना रहेगा ऑप्शन सी प्राकृतिक संसाधन असीमित बने रहेंगे ऑप्शन डी प्रदूषण स्वास्थ्य संकट और परिस्थितिक असंतुलन ऑप्शन डी योग्य उत्तर आना है प्रदूषण स्वास्थ्य संकट और पारिस्थितिक असंतुलन प्रश्न क्रमांक इक्कीस एस एस टी कक्षा में विविध पृष्ठभूमि वाले छात्रों के लिए सबसे उपयुक्त शिक्षण दृष्टिकोण क्या होगा ऑप्शन ए सभी से एक ही गति और तरीके से सीखने की अपेक्षा करना ऑप्शन बी केवल पाठ्यपुस्तक पर आधारित पढ़ाना ऑप्शन सी सिर्फ प्रतियोगिता पर जोर देना ऑप्शन डी बहुविध शिक्षण रणनीतियां अपनाकर हर छात्र की जरूरत के अनुसार पढ़ाना बहुविध शिक्षण रणनीतियाँ अपनाकर हर छात्र की जरूरत के अनुसार पढ़ाना प्रश्न क्रमांक बाईस भारत में मानसून की अनिश्चितता को अर्थव्यवस्था के लिए संरचनात्मक जो जोखिम क्यों माना जाता है ऑप्शन ए क्योंकि यह केवल कृषि तक सीमित है ऑप्शन बी क्योंकि यह उद्योग और सेवा क्षेत्र को प्रभावित नहीं करता ऑप्शन सी क्योंकि यह खाद्य सुरक्षा रोजगार और कीमतों पर सीधा असर डालता है ऑप्शन डी क्योंकि अब सिंचाई से इसका प्रभाव समाप्त हो चुका है मित्रांनो व्हिडिओ आवडत असेल तर व्हिडिओला लाईक करायचं ला ला आहे चॅनलला सस्क्राईब करायचं आहे कमेंटमध्ये ई एस टाईप करायचं आहे पी एफ टेलिग्राम चॅनलवरून डाउनलोड करायचं आहे आणि किती स्कोर येणार आहे ते आपल्याला सांगायचं आहे ऑप्शन सी उत्तर राहणार आहे क्योंकि या खाद्य सुरक्षा रोजगार वर पर सीधा असर डालता आहे प्रश्न क्रमांक तेवीस यदि शिक्षक मूल्यांकन को सीखने का अवजार बनाना चाहता है तो सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा ऑप्शन ए पढाने के बाद नियमित रूप से छोटे टेस्ट लेना और केवल अंक बता देना ऑप्शन बी सीखने की प्रति प्रक्रिया के दौरान निरंतर आकलन करना साथ में स्पष्ट फीडबैक के अवसर देना ऑप्शन सी हर अध्याय के अंत में परीक्षा लेकर कमजोर छात्रों को अलग कर देना ऑप्शन डी समय समय पर अभ्यास कार्य देना लेकिन केवल सही गलत बताकर आगे बढ़ जाना ऑप्शन बी उत्तर रहना मित्रों प्रश्न क्रमांक चौबीस यदि शिक्षक चाहता है कि मूल्यांकन से छात्र सीखने की दिशा समझे तो सबसे उपयुक्त तरीका क्या होगा ऑप्शन ए नियमित टेस्ट लेकर केवल अंक और रैंक बताना ऑप्शन बी सीखते समय आकलन प्लस स्पष्ट फीडबैक प्लस सुधार के मौके देना ऑप्शन सी हर अध्याय के बाद परीक्षा लेकर उत्तर बता देना ऑप्शन डी अभ्यास कार्य देना लेकिन केवल सही गलत लिखकर आगे बढ़ जाना ऑप्शन बी योग्य उत्तर है सीखते समय आकलन प्लस स्पष्ट फीडबैक प्लस सुधार के मौके देना प्रश्न क्रमांक पंच यदि शिक्षक चाहता है कि छात्र खोज कर सीखे तो सबसे सही तरीका क्या होगा ऑप्शन ए पाठ पढ़ाने के बाद पूरे अध्याय के मॉडल उत्तर बोर्ड पर लिखवा देना ताकि छात्र वही दोहराए ऑप्शन बी जटिल विषयों को छोटे छोटे भागों में तोड़कर केवल समझा कर समाप्त कर देना ऑप्शन सी पहले से तैयार नोट्स देकर यह सुनिश्चित करना कि सभी छात्र एक जैसा उत्तर लिखे ऑप्शन डी छात्रों को निर्देशित प्रश्नों स्रोतों और गतिविधियों के माध्यम से स्वयं निष्कर्ष तक पहुँचने के लिए प्रेरित करना या देना का प्रश्न का उत्तर देने का प्रयत्न करें मित्रों कि छात्र खोजकर सीखे तो सबसे सही रणनीति क्या होगी ऑप्शन ए हर सवाल का मॉडल उत्तर पहले ही दे देना ऑप्शन बी मार्गदर्शक प्रश्न गतिविधिया और स्रोत देकर छात्रों को स्वयं निष्कर्ष तक पहुंचने देना ऑप्शन सी तैयार नोट्स देकर यह सुनिश्चित करना कि सभी एक जैसा लिखे ऑप्शन डी विषय को सरल शब्दों में समझाकर तुरंत टेस्ट लेना ऑप्शन बी योग्य उत्तर रहना है प्रश्न क्रमांक सत्तावीस क्षमता वाले छात्रों की कक्षा में सीखने को प्रभावी बनाने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए ऑप्शन ए सभी से एक ही गति और तरीके से सीखने की अपेक्षा करना ऑप्शन बी प्रतियोगिता पर अधिक जोर देना ऑप्शन सी केवल पाठ्यपुस्तक पर आधारित और पढ़ाना ऑप्शन डी बहुविध रणनीतियाँ अपनाकर जरूरत के अनुसार सहयोग देना ऑप्शन डी उत्तर आना है बहुविध रणनीतियाँ अपनाकर जरूरत के अनुसार सहयोग देना प्रश्न क्रमांक अठ्ठावीस जर शिक हा प्रश्न मराठीमध्ये आलेला आहे मित्रांनो तर बघून घ्या इथे जर शिक्षकाला विद्यार्थ्यांनी शिकवलेले ज्ञान नवीन परिस्थितीत वापरावे असे वाटत असेल तर काय करणे योग्य ठरेल ऑप्शन ए पाठ्यपुस्तकातीलच प्रश्न थोड्या वेगळ्या शब्दात देणे ऑप्शन डी विविध संदर्भात ॲप्लिकेशन बेस्ड समस्या देऊन त्याच्यावर विचार करायला लावणे ऑप्शन सी प्रत्येक धड्यानंतर त्या धड्याची व्याख्या व सूत्रे पाठ करायला लावणे ऑप्शन डी आधी दिलेल्याचं उदाहरणावर आधारित सर्व सराव जास्त प्रमाणात करून घेणे मित्रांनो या हा पण प्रश्न तुमच्यासाठी आहे तर या प्रश्नाचं पण उत्तर तुम्हाला कमेंटमध्ये द्यायचं आहे काय असणार आहे योग्य उत्तर एफमध्ये याचं उत्तर दिलेलं आहे ते तुम्हाला टेलिग्रामला मिळणार आहे पण या प्रश्नाचं उत्तर देण्याचा प्रयत्न करा मित्रांनो हा पण प्रश्न विद्यार्थ्यामध्ये स्वतःच्या विचार प्रक्रियेची जाणीव विकसित करण्यासाठी शिक्षकाने काय करावे तर विद्यार्थ्यांना मी कसं शिकलो कुठे अडकलो आणि पुढच्या वेळी काय वेगळं करेन यावर स्वतः चिंतन करायला लावणे प्रश्न क्रमांक तीस जर शिक्षकाला विद्यार्थ्यामध्ये खोल संकल्पनात्मक समज विकसित करायची असेल तर खालीलपैकी कोणता दृष्टिकोन सर्वात योग्य ठरेल तर संकल्पना विविध उदाहरणे प्रतिदर्शने आणि विरोधी उदाहरणाद्वारे तपसायला लावणे मित्रांनो शेवटपर्यंत येण्यासाठी आपले सर्वांचे खूप खूप आभार थँक्यू सो मच लाईक करा शेअर करा कमेंट करा सबस्क्राईब करा आणि आपल्याला पंचवीसच प्रश्न धरा कारण की आपण नाही सत्तावीस प्रश्न धरा तीन प्रश्न मराठीमध्ये आले आणि आपण दोन प्रश्न तुम्हाला सरप्राईज म्हणून दिलेले आहेत तर किती गुण आपल्याला बरोबर येणार आहेत ते आपल्याला सांगण्याचा प्रयत्न करा चॅनलला लाईक करा सबस्क्राईब करा आणि सोबत जुळून राहा थँक्यू सो मच